देखिए टावर एसी है, इसको सर्विसिंग करने के लिए आए थे हम लोग। देखिए पूरा क्लीन कर दिए हैं। एक ऑफिस में था, नया ही है, 1 साल हुआ है। इसको सर्विसिंग के लिए बोले थे तो हम आए थे यहाँ सर्विसिंग करने के लिए। देखिए पूरा क्लीन कर दिए हैं, इसे फ़िल्टर भी साफ़ कर दिए, क्लीन दिख रहा है। इधर दोनों साइड फ़िल्टर लगा हुआ है, उसको भी साफ़ किए हैं। और देखिए कूलिंग कॉइल भी दिख रहा है, पूरा क्लीन दिख रहा है।